हेलो दोस्तों, कैसे लोग इस आशा करता हूँ हम लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देखिए समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास रेडमी का 11 प्राइम डिवाइस है? जी गैस अगर आपके पास भी रेडमी का 11 प्राइम डिवाइस है, लोग कमेंट कर रहे हैं कि मेरे डिवाइस में ईयरफोन वर्क नहीं कर रहा है, वन साइड ईयरफोन में साउंड नहीं आ रहा है, या ईयरफोन के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आई, इस को मैं 100% फिक्स कराऊंगा। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है, जैसे किसी भाई का सवाल हो सकता है कि वन साइड के ईयरफोन में साउंड नहीं आ रहा है या दोनों साइड के ईयरफोन में साउंड नहीं आ रहा है, ये हम जब भी कॉलिंग करते हैं हमारी तरफ का साउंड उस तरफ नहीं जाता है। किसी भाई का सवाल है हमारा ईयरफोन हेडफोन जगह कनेक्ट डिस्कनेक्ट प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी सवाल हो ईयरफोन के रिगार्डिंग आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेकर चलता हूँ मल्टी स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सब सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका ईयरफोन प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए कैसे पर मल्टी स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग। जैसे आप सेटिंग में आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग है, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है एसबीटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबीटी पे आओगे, यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। आपको तीसरे नंबर पे हेयरिंग लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा ऊपर साइड, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपको चेक करना मोनो ऑडियो ऑन है कि ऑफ है। आपकी में ऑफ होगा, फर्स्ट टाइम आओगे तो आपको ऑन कर देना। अगर बाई चांस ऑन है किसी का तो आपको ऑफ करके दोबारा से ऑन कर देना, अपडेट हो जाएगा। होने के बाद आपको ईयरफोन, जैसे किसी वजह का सवाल है वन साइड ईयरफोन में साउंड आ रहा है, वन साइड में नहीं आ रहा है, तो आपको करना क्या है, ईयरफोन लगाने के बाद इस सेटिंग को ट्राई करना। ठीक है, ईयरफोन लगाने के बाद आपको चेक करना ऑडियो बैलेंस लेफ्ट है कि राइट है। अगर ये लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीच बीच में कर देना है। एक चीज़ ध्यान रखना, इस सेटिंग को जो मैं बता रहा हूँ ऑडियो बैलेंस को, ये ईयरफोन लगाने के बाद ही करना, क्योंकि अगर आप ईयरफोन नहीं लगा होगा तो ये सेटिंग है ऑडियो बैलेंस वाली स्पीकर पे वर्क करने लगी, इस चीज़ का ध्यान रखना। ठीक है, ईयरफोन लगाने के बाद आपको चेक करना लेफ्ट या राइट है। अगर लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीच बीच में कर देना है डिफॉल्ट पे। प्रॉपर तरीके से दोनों साइड के ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। अब किसी भाई का सवाल है, हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, तो आपको एक बार हिला देना इसे। ठीक है, लेफ्ट राइट करने के बाद दोबारा से बीच बीच पे लगा देना, प्रॉपर तरीके से दोनों साइड के ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। देन आपको आना है बैक। इस सेटिंग को फॉलो करोगे आपका ईयरफोन प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। आप किसी भाई का सवाल था हमारा ईयरफोन का हेडफोन जो है कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है, आपको अपने एक फ्रेंड वगैरह का ईयरफोन लेना, उसे ट्राई करना अपने फ़ोन में। अगर वो भी कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है तो आपका हेडफोन का जैक है वो ख़राब है। सबसे पहली बात, अगर उसका ईयरफोन सही से वर्क कर रहा है और आपका ही ख़राब कर रहा है तो आपका ईयरफोन खराब है, इस चीज़ का ध्यान रखना। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना चाहिए, पर पहली बार आए सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।